मैं यहाँ रोज सफाई करता हूँ, फिर भी न जाने यहाँ कहाँ से इतने सारे कूड़े आ जाते हैं। अरे ये बाल्टी यहाँ पर कहाँ से आई? छोड़ो इस बोरे को, अब मैं इस बाल्टी में कूड़ा भरूंगा। इस बाल्टी की वजह से मेरे लिए कूड़ा उठाना बहुत आसान हो गया है। अरे ये बाल्टी में 200 का नोट, ये कहाँ से आई? लगता है ये जादुई बाल्टी है। जैसे ही इस बाल्टी में मैं कूड़ा डालता हूँ, ये कूड़ा पैसे में बदल जाता है। चलो इस बाल्टी को घर ले जाता हूँ। अरे सूरज भाई वो देख, उसको जादुई बाल्टी मिल गया, उसमें कूड़ा डालने पर पैसा बनता है। तो रुक, मैं अभी आता हूँ। अरे मेरा जादुई बाल्टी ले गया। मैं इस जादुई बाल्टी से बहुत सारे पैसे बनाऊंगा। कहाँ गया मेरा जादुई बाल्टी? दिख नहीं रहा है। दोस्तों अगर आप लोगों को दिख रहा है तो लाइक करके बताएं।